Hello guys, in this video we'll be discussing about load combinations according to IS code. So before we step into this topic, I would like to give you a small introduction on what we'll be discussing in this video. So पहले हम ये देखते हैं कि load combination को ETABS में कैसे define कर सकते हैं. We'll also see the types of loads that can act on a structure and इसका possibilities, load combinations का possibility क्या क्या है according to IS code. And fourth important thing, what is the correct procedure to add load combinations. So the reason why I'm stressing upon this point is that generally people make a lot of mistakes while they add load combinations. So in this video I have made sure that I should talk about the correct procedure to add load combinations. So let's talk about how to define load combinations in ETABS. तो यहाँ एक ऑप्शन है define, define के अंदर जाना है और यहाँ होगा load combinations. So now let me tell you guys the different types of techniques that are available to define load combinations. So यहाँ generally दो techniques हैं और पहला technique ये है कि इस software में load combinations already predefined है तो आप उसको डायरेक्टली यूज कर सकते हैं. सो नाउ आई विल टेल यू गाइस हाउ टू डू दैट. सो फॉर दैट यू विल हैव टू सेलेक्ट ऐड डिफॉल्ट डिजाइन कॉम्बोस एंड आपको जो स्ट्रक्चरल एलिमेंट्स है, आपको आपका स्ट्रक्चर टाइप है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ सेलेक्ट करके कन्वर्ट टू यूजर कॉम्बिनेशंस को सेलेक्ट करके आप लोड कॉम्बिनेशंस जनरेट कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल लेट्स से दिस स्ट्रक्चर इज अ कॉन्क्रीट फ्रेम डिजाइन, सो आई कैन सेलेक्ट दैट, कन्वर्ट टू यूजर कॉम्बिनेशंस एंड गिव ओके. So now I have got the possible load combinations. So this seems like a very simple and easy technique, but there's a problem when you use this technique. So first problem is that it does not apply to all the projects. Let's say for example is project mein temperature load ka effect hai. So let me show you guys what is inside the load combination. Yeah, hai dead load 1.5 factor और यहाँ डेड एंड लाइव है. तो इसमें इसका अंदर क्या नहीं है, इसका अंदर टेम्परेचर इफेक्ट का कुछ कुछ भी नहीं है, कुछ इन्फॉर्मेशन ही नहीं है. सो व्हाट हैपेंस हियर, इट लैक्स एक्यूरेसी. सो द फर्स्ट डिसएडवांटेज इज दैट व्हेन यू यूज प्री डिफाइंड डेटा, प्री डिफाइंड लोड कॉम्बिनेशन डेटा, इट लैक्स एक्यूरेसी एज इट इज नॉट एप्लीकेबल फॉर ऑल द प्रोजेक्ट्स. एंड सेकेंड डिसएडवांटेज ये है कि जब आप डिजाइन करते हो, फॉर एग्जाम्पल यू आर डिजाइनिंग द कॉलम्स एंड जनरली आप एक रिपोर्ट को जनरेट करते हैं. सो लेट अस से दिस इज द रिपोर्ट एंड हियर देयर इज अ कॉम्बिनेशन. सो व्हाट डज दिस मीन, द डिजाइन ऑफ कॉलम्स आर डन बेस्ड ऑन दिस पर्टिकुलर कॉम्बिनेशन. अगर आप जो प्री डिफाइंड डेटा है, प्री डिफाइंड लोड कॉम्बिनेशन है उसको यूज करते हैं तो क्या होगा. Let's say the columns are designed based on UD con S1. तो यहाँ क्या होगा, UD con S1 होगा. So how will you know what is inside, what is the actual combination? तो उसको जानने के लिए क्या करना पड़ेगा, अगेन यू हैव टू गो बैक इन टू डिफाइन एंड चेक वॉट इज इन साइड UD con S1. सो इट इज वेरी टाइम कंज्यूमिंग. अगर लोड कॉम्बिनेशन ज्यादा है तो क्या होगा, इट इज वेरी टाइम कंज्यूमिंग. सो I hope you understood what are the disadvantages. So basically, you can use this technique, but the problem is it is not applicable everywhere. It lacks accuracy. And the second disadvantage is that it is time consuming. Now, before I tell you guys the second technique, I would like to talk about the Excel sheet that I have. So this is the Excel sheet that I wanted to show you guys. And the second topic which I wanted to discuss with you all was types of loads that can act on a structure. So generally जो load act होगा वो इसमें से होगा, वो है dead load. Dead load आपको पता है self weight है. Live load क्या होता है, movable load है. और superimposed dead load ये एक semi permanent load है, ये non structural semi permanent load है, जैसे कि floor finishes. एंड इसके अलावा स्नो लोड एक्ट होता है. दिस इज फाउंड मोस्टली इन कोल्ड रीजन्स वेयर स्नो गेट्स एक्यूमुलेटेड ऑन द रूफ ऑफ द स्ट्रक्चर एंड विच जनरेट्स अ लोड. तो ये सब जो है
ये है वर्टिकल लोड्स. नाउ लेट अस टॉक अबाउट द लैटरल लोड्स दैट कैन एक्ट. सो जनरली टू और थ्री लैटरल लोड्स कैन एक्ट ऑन अ स्ट्रक्चर, बट मोस्ट इम्पॉर्टेंटली देर आर टू टाइप्स ऑफ लोड्स, लैटरल लोड्स दैट कैन एक्ट ऑन अ स्ट्रक्चर. एक है विंड लोड एंड दूसरा है सीस्मिक लोड. सो विंड लोड को हम यहाँ कंसिडर करते हैं WLX एंड WLY दोनों डायरेक्शन में. जब विंड लोड एक साइड में एक्ट होता है, दूसरा अप्लाइंग न्यूटन्स थर्ड लॉ ऑफ मोशंस क्या होगा, दूसरा ऑपोजिट एंड में प्रेशर जनरेट होगा. तो इसीलिए हम यहाँ क्या यूज करना है, माइनस एक्स को भी कंसिडर करना है. सो WLX WLY माइनस एक्स एंड माइनस वाई. सो वी कंसिडर दीज फोर ऑर्डिनेट्स. एंड द सेकेंड टाइप ऑफ लैटरल लोड दैट कैन एक्ट ऑन अ स्ट्रक्चर इज सीस्मिक लोड. एंड वी ऑलरेडी नो दैट एनालिसिस ऑफ अर्थक्वेक रेजिस्टेंट स्ट्रक्चर्स कैन बी डन इन टू टेक्निक्स, विच इज लीनियर एंड नॉन लीनियर. एंड लीनियर के अंदर दो टेक्निक है, स्टैटिक एंड डायनेमिक. तो स्टैटिक के लिए द नोटेशन वॉट वी यूज इज ELX एंड EL. सॉरी अबाउट दैट. सो द नोटेशन दैट आर यूज फॉर स्टैटिक एनालिसिस इज ELX एंड ELY. एंड फॉर रिस्पॉन्स स्पेक्ट्रम मेथड द लोड नोटेशन आर RSX, RSY एंड RSZ. X एंड Y डायरेक्शन तो कॉमन है, बट वर्टिकल डायरेक्शन का कंसिडरेशन तब होगा जब आपका स्ट्रक्चर इसमें किसी एक कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है. लाइक फॉर एग्जाम्पल, अगर आपका स्ट्रक्चर जोन 4 या फिर 5 में है, या फिर स्ट्रक्चर में वर्टिकल या फिर प्लान इरेगुलरिटीज है, स्ट्रक्चर अगर सॉफ्ट सॉइल में रेस्ट कर रहा है, सो वहाँ क्या होगा, सॉइल का लोड बेयरिंग कैपेसिटी बहुत कम है. तो इस कंडीशन में हम वर्टिकल एक्सिस को भी कंसिडर करते हैं, या फिर वो ब्रिज है और स्ट्रक्चर में लॉन्ग स्पैन है, या फिर स्ट्रक्चर में लार्ज हॉरिजॉन्टल ओवरहैंग्स है लाइक बैल्कनीज. सो अगर इस कंडीशंस में स्ट्रक्चर किसी एक कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा था, तो इट इज मैंडेटरी दैट वी यूज लोड, सीस्मिक लोड अलोंग द जेड डायरेक्शन एज वेल. सो दीज आर द जनरल लोड्स दैट कैन एक्ट. अपार्ट फ्रॉम दैट वी हैव समथिंग कॉल्ड टेम्परेचर लोड एंड फायर लोड. सो वॉट इज टेम्परेचर लोड? इफ the structure is in a region where the effect of temperature is extreme, like if it is very cold या फिर if it is very hot and इसका effect constant है, तो वहाँ क्या होगा, temperature load का effect होगा. and दूसरा चीज़ ये है कि fire load का इस्तेमाल कहाँ होता है, important buildings में necessary है या फिर high rise buildings में necessary है. so जब blast load आता है, ब्लास्ट लोड का पॉसिबिलिटीज है, सो इम्पॉर्टेंट बिल्डिंग्स में फायर लोड भी हम कंसिडर कर रहे हैं. सो दिस दीज आर द जनरल लोड्स दैट कैन एक्ट ऑन अ स्ट्रक्चर. सो वी हैव कवर्ड द सेकेंड टॉपिक, विच आर द टाइप्स ऑफ लोड्स दैट कैन एक्ट ऑन अ स्ट्रक्चर. सो अपार्ट फ्रॉम दिस क्या होगा, क्या लोड आ सकता है, अगर स्ट्रक्चर सी शोर में है, तो वहाँ लोड कॉम्बिनेशन अलग होगा. तो हम उसका डिस्कशन इस वीडियो में नहीं करने वाले हैं. तो जनरली सभी स्ट्रक्चर्स में जो कॉमन लोड एक्ट होगा वो यही है. तो कोड ने क्या किया है, IS 1893/2016 ने इस लोड को कंसिडर करके लोड कॉम्बिनेशंस बना है. तो आप उसको रेफर कर सकते हैं. नाउ बिफोर टेलिंग यू गाइज अबाउट द लोड कॉम्बिनेशंस, आई वुड ऑल्सो लाइक टू टेल यू गाइज अबाउट द रिडक्शन फैक्टर्स. So the importance of reduction factor is that first thing is it reduces the load on the structure. So load kam karne se hame kya fayda hoga, structure economical hoga. So to make the structure economical we use load reduction factors. K1 is the axial load reduction factor. It is generally used on columns to reduce the load on columns. एंड ये किस पे डिपेंड होगा, लाइव लोड पे डिपेंड होगा. आप देख सकते हैं कि इस लोड कॉम्बिनेशंस के अंदर K1 फैक्टर मेंशन नहीं हुआ है, क्योंकि ये ई टैप्स में ऑलरेडी डिफाइंड है. नाउ लेट मी शो यू गाइस वेयर K1 इज. इसके लिए जानना है डिजाइन के अंदर देयर इज एन ऑप्शन कॉल लाइव लोड रिडक्शन फैक्टर. एंड यहाँ आप कोड सेलेक्ट कर सकते हो, एंड कोड के
अकॉर्डिंग के वन का वैल्यूज यहाँ ऑटोमेटिकली अपडेटेड होगा. सो दिस इज द रीजन वाई के वन इज नॉट मैंशनड इन साइड द लोड कॉम्बिनेशंस. एंड वॉट इज के थ्री? के थ्री इज द लाइव लोड रिडक्शन फैक्टर. ये किस पे डिपेंड होगा? नंबर ऑफ स्टोरीज पे डिपेंड होगा. के थ्री का वैल्यू IS 875 पार्ट टू में मैंशन किया है, आप वो रेफर कर सकते हो. आई थिंक अगर नंबर ऑफ स्टोरीज 10 से ज्यादा है तो के थ्री का वैल्यू जनरली 0.1893 2016 ने जो भी लोड्स है इन सबको कंबाइन करके एक सेट ऑफ लोड कॉम्बिनेशंस को कंसिडर किया है. एंड जो भी कॉम्बिनेशंस है इस एक्सेल शीट के अंदर वो कोड के अकॉर्डिंग ही है. अगर आपको इस एक्सेल शीट चाहिए तो आप डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं, वहां मैंने लिंक किया है. एंड अकॉर्डिंग टू द कोड बुक देर आर टू सेट्स ऑफ लोड कॉम्बिनेशंस है. पहला ये है कि ऑर्थोगोनल लोड कॉम्बिनेशन एंड दूसरा नॉन ऑर्थोगोनल लोड कॉम्बिनेशन है. मैं इसका डिफरेंस आपको बताता हूँ. अगर लैटरल लोड रेसिस्टिंग एलिमेंट्स 90 डिग्री में अलाइंट हुआ है तो उसको हम क्या बोलते हैं? ऑर्थोगोनल. अगर ये 90 डिग्री में अलाइंट नहीं है तो उसको हम नॉन ऑर्थोगोनल कहते हैं. तो इसके अकॉर्डिंग आप लोड कॉम्बिनेशन को सेलेक्ट कर सकते हैं और ये कोड में मेंशन हुआ है IS 1893 2016 में. नाउ हमने क्या किया है? लोड कॉम्बिनेशन को कैसे डिफाइन करना हमको पता है. एंड वी नो व्हाट आर द टाइप्स ऑफ लोड्स दैट कैन एक्ट ऑन अ स्ट्रक्चर. एंड वी ऑल्सो नो व्हाट आर द लोड कॉम्बिनेशन दैट कैन बी जनरेटेड. नाउ आई एम गोइंग टू टेल यू गाइस व्हाट इज द करेक्ट प्रोसीजर टू एड लोड कॉम्बिनेशन. सो जनरली पीपल मेक अ लॉट ऑफ मिस्टेक्स हियर, सो आई रियली वॉन्टेड टू एम्फसिस ऑन दिस टॉपिक. कोड ने लोड कॉम्बिनेशंस को दो पार्ट में डिवाइड किया है. रीजन ये है कि जब हम एनालिसिस करते हो, जो एनालिसिस लोड कॉम्बिनेशन है उसको यूज करके स्ट्रक्चर का मैक्सिमम रिस्पांस हम देखते हैं. एंड कॉलम या फिर बीम को डिजाइन करने के लिए हम जो डिजाइन लोड कॉम्बिनेशंस है उसको यूज करते हैं. एंड आप देख सकते हैं यहाँ जो डिजाइन लोड कॉम्बिनेशन है वो भी दो पार्ट में है. एक सेक्शन, ये पहला सेक्शन, ये वर्टिकल मेंबर्स के लिए है लाइक कॉलम, फाउंडेशन, शेयर वॉल. सो कॉलम या फिर फाउंडेशन या फिर शेयर वॉल को डिजाइन करने के लिए आप ये लोड कॉम्बिनेशन यूज करना है. एंड हॉरिजॉन्टल मेंबर्स के लिए बीम्स को जब आप डिजाइन कर रहे हो, लोड कॉम्बिनेशन 201 से 239 तक यूज करना है. एंड एनालिसिस के लिए ये ओवरऑल कॉम्बिनेशन है, ये एनालिसिस के लिए सेपरेटली दिया है. एंड प्लीज नोट दैट जो वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल मेंबर के लिए जो लोड कॉम्बिनेशंस है ये दोनों डिजाइन के लिए है. एंड नीचे जो सर्विसिबिलिटी के लिए दिया है वो एनालिसिस के लिए. नाउ आई विल टेल यू गाइस द रीजन बिहाइंड दिस डिविजन. अगर आपको बीम डिजाइन करना है एंड आप कॉलम का जो लोड कॉम्बिनेशन है उसको यूज कर रहे हैं तो क्या होगा? स्ट्रक्चर अन इकोनॉमिकल होगा. तो इसको अवॉइड करने के लिए कोडबुक ने क्या किया है? कोडबुक ने ऐसा पार्टीशन किया है जैसे कि वर्टिकल मेंबर्स के लिए सेपरेट लोड कॉम्बिनेशन, हॉरिजॉन्टल मेंबर्स के लिए सेपरेट लोड कॉम्बिनेशन. एंड ये दोनों डिजाइन के लिए है एंड एनालिसिस के लिए सेपरेटली दिया है. सो पहले हम क्या करते हैं? एनालिसिस करते हैं, उसके बाद ही हम डिजाइन करते हैं. तो कॉलम को अगर आपको डिजाइन करना है तो जो लोड कॉम्बिनेशन 101 है 101 तक 139 तक सेलेक्ट करना है. या फिर आपको बीम को डिजाइन करना है तो 201 to 239 को सेलेक्ट करना है. नाउ लेट मी शो यू गाइस हाउ टू मैन्युअली एंटर दिस इन ईटैप्स. सो मैंने ऑलरेडी बताया कि फर्स्ट तरीका जो लोड कॉम्बिनेशन को डिफाइन करने के लिए है वो है डिफॉल्ट लोड कॉम्बिनेशन. वो है डिफॉल्ट लोड कॉम्बिनेशन, बट वो बहुत इनएफेक्टिव है, इसीलिए हम मैन्युअली एंटर करना पड़ेगा. तो इसके लिए आपको जाना है ऐड न्यू कॉम्बो के अंदर एंड यहाँ आप एक्सेल से डायरेक्टली कॉपी कर सकते हो. सो आई द फर्स्ट लोड कॉम्बिनेशन विच वॉज मैंशन इन द एक्सेल वॉज 101 एंड आई एम डायरेक्टली पेस्टिंग दिस. एंड यहाँ आप ऐड कर सकते हो जो लोड इसके अंदर है. सो डेड लोड का फैक्टर यहाँ 1 पॉइंट है, 1.5 है
इसलिए हम यहाँ 1.5 एंटर करना है। एंड दूसरा क्या है, सुपर इम्पोज डेट लोडर। मैंने ये सब ऑलरेडी डिफाइन किया है ईटैब्स में, आप डिफाइन करने के बाद इसमें एक्सेस होगा आपको। तो SIDL को सेलेक्ट करना है एंड यहाँ भी फैक्टर क्या है 1.5 है। एंड तीसरा जो है वो लाइव लोड है। लाइव लोड के फ्रंट में जो है वो फैक्टर है K3 लाइव लोड रिडक्शन फैक्टर। एंड मैंने ऑलरेडी बताया कि अगर 10 स्टोरी से ज़्यादा है तो उसका फैक्टर वैल्यू होगा 0.6। तो इसमें आप डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर सकते हो 0.6 इंटू इसके ब्रैकेट के बाहर जो फैक्टर है वो 1.5 है। सो वी हैव 0.9 हियर। एंड मैं फायर लोड नहीं कंसिडर कर रही हूँ, तो 101 को मैंने डिफाइन किया है सेलेक्ट ओके। नाउ आई विल शो यू अनदर एग्जाम्पल ऑल्सो। सो वॉट यू कैन डू इज यू कैन सेलेक्ट द ऑप्शन कॉल एड कॉपी ऑफ कॉम्बो। एंड इसमें सेकेंड कॉम्बिनेशन का न्यूमेरिकल है 102 एंड आप यहां से कॉपी कर सकते हो। सॉरी, इसको कॉपी करके मैं यहां पेस्ट कर रही हूं एंड इसके अकॉर्डिंग मैं यहां डिफाइन कर सकती हूं। डेड लोड का फैक्टर है 1.5, सुपर इम्पोज डेड लोड का फैक्टर भी 1.5 है। नाउ रिस्पॉन्स स्पेक्ट्रम का फैक्टर जो एक्स डायरेक्शन में है वो भी 1.5 है। एट RSZ इसका फैक्टर है 0.3 इंटू 1.5। सो सिमिलरली यू कैन एड ऑल द लोड कॉम्बिनेशंस हियर। सो दिस इज हाउ यू हैव टू करेक्टली एंटर द लोड कॉम्बिनेशंस। आई होप दिस इज क्लियर फॉर यू ऑल एंड इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज गिव इट अ थम्स अप एंड सब्सक्राइब टू दिस चैनल। मैंने इसका एक्सेल शीट का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किया है। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग।
BBAT का स्टूडेंट है, उसको तुम्हें कैसे पता है? उसका स्पेलिंग सही है।